कैसे हो? हम लोग भी अच्छे हैं। साथ में है जस्टिन भैया और रीमा भैया भी है इधर भी, और मैं साथ में हूँ। तो आज हम जा रहे हैं बांखामान वाटरफॉल, और अभी हम मेन रोड रास्ता में है, आपको दिखाई देता होगा। तो आज हम जाएंगे, आपको बांखामान वाटरफॉल दिखाएंगे, वहाँ का नज़ारा। हम भी नहीं देखे हैं, लेकिन आपको आपके लिए कोशिश करना पड़ता है ना दिखाने के लिए। तो आज हम दिखाएंगे आपको, और मज़ेदार वीडियो दिखाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहो और वीडियो को मज़े लो। जो नवा व्यूअर्स है प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब कर दिया करो यार। सब्सक्राइब में भी कंजूसी मत क्या करो। तो वीडियो को लास्ट चलते हैं। तो ये भी पूरा छोटा रास्ता है, इसमें जाते हैं। साइड साइड झाड़ियाँ है, और आपको आगे का नज़ारा दिखाते हैं। कितना सुंदर झरना का आवाज़ दे रहा है। हाँ, अरे इसमें झुक के जाना पड़ेगा। तो झाड़ी तो दोस्तों बहुत बड़ा बड़ा पत्थर है, तो पत्थर में चढ़ के जाना पड़ता है आगे। तो रास्ता किधर है रे? इधर। तो ये देखो कितना शानदार नज़ारा है, मस्त। ओहो, तो दिखाते हैं और आगे भी जाके दिखाएंगे। तो दोस्तों झाड़ी पूरा बहुत नीचे से है, हमको नीचे झुक के जाना पड़ रहा है। तो ये देखो
भाई लोग मेरे पीछे पीछे आ रहे हैं जूत के। कभी आना घूमने के लिए, देखना जगह को दिखाते हैं आपको। ऊपर जाना पड़ रहा है हम लोग को, स्लिप ना हो जाए, नहीं तो नीचे गिर जाएंगे, चोट वोट लग जाएगा। अरे रास्ता कहाँ बे, गुम हो गया क्या? तो भाई लोग उधर फोटो ले रहे हैं। तो ये देखो तो पानी गिर रहा है। चलो आगे चलो। वो थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा है। ये देखो नीचे तरफ पानी जा रहा है और आगे का नज़ारा दिखाएंगे। पहुंच गए फाइनली हम वाटरफॉल को। दिखाते हैं आपको नज़ारा। वो देखो रे, देखो रे कितना सुंदर। तो दोस्तों देखो ये है नज़ारा, आपको दिखा रहे हैं। ये देखो कितना ऊपर से पानी गिर रहा है नीचे। ओहो, कहीं स्लिप ना हो जाए। ओहो, तो आए हैं। तो दोस्तों ये है बांखामान वाटरफॉल। तो तो मजा आ रहा है रे। ये है दोस्तों बांखामान का वाटरफॉल। कितना सुंदर नजारा, पानी गिर रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों सिर्फ आपके लिए वीडियो बनाने आए हैं। कितना मजा, सुंदर नजारा आपको दिखा रहे हैं। प्लीज एक सब्सक्राइब और एक लाइक तो बनता है दोस्तों। यह सुंदर नजारा। इतना सुंदर पहाड़ों है। डांस करो रे। कितना सुंदर मजेदार है। तो देखो कितना ऊंचाई से गिर रहा है। देखो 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 पूरा ऊंचा से। ओहो, दोस्तों ये है पास से आपको नज़ारा दिखा रहे हैं। ये है पानी नीचे गिर रहा है तो कितना ऊपर से, ये देखो बहुत हाइट से पानी आ रहा है। तो आगे कहाँ से आ रहा है हमको तो पता नहीं है दोस्तों, यहाँ तक पता है हमको दिखा रहे हैं आपको वीडियो। सारा पत्थर के ऊपर सारा फिसलन भरा हुआ है। ये है दोस्तों बांखामान का वाटरफॉल।
और आज का वीडियो दोस्तों इतना दोस्तों आज का वीडियो इतना ही दोस्तों। आपको प्लीज़ मज़ा आया तो वीडियो कमेंट करो और लाइक करो और सब्सक्राइब जैसे भी करके जाओ दोस्तों। और अभी हम घर निकलते हैं, चलते हैं अपने घर पे और जाएंगे, कुछ काम वगैरह करना भी है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब जैसे भी कर दिया करो दोस्तों, सब्सक्राइब करो जैसे भी। तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, बाय।